IR यानी कि इंटरनेशनल रिलेशन मेरे ख्याल से बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ GS है and all of us enjoy it and probably are the most involved when we read about geopolitics, talking about the position of emerging India, India's foreign relations and even discussions on conflicts and the resolution. लेकिन IR की most of our conversations are very simplified, coffee table conversations जिससे कि actually marks नहीं आते. मार्क्स आने के लिए यूपीएससी में वी नीड अ डिफरेंट अप्रोच इन आईआर ऑलमोस्ट 30, 40, 50 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं पेपर 2 में एंड रिलेटेड टू इवन क्वेश्चंस ऑन इंटरनल सिक्योरिटी जो पेपर 3 का पार्ट है। तो आइए मेरे साथ में एक वर्कशॉप में विल हैव एक्टिविटी बेस्ड कन्वर्सेशंस जहां कि हम बताएंगे आपको कि आईआर कैसे पढ़ा जाता है, क्या रेफरेंसेस हैं और उसका अप्रोच कैसा होना चाहिए। आईआर अगर आप समझ जाएंगे आपको पेपर पढ़ना भी अच्छा लगेगा और इंटरेस्टिंग लगेगा। तो प्लीज ज्वाइन मी ऑन द 14th of Feb 12 से 2 बजे लाइव वर्कशॉप ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। तो वेलकम ऑल ऑफ यू टू द IR वर्कशॉप।